हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखिए नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Realme 10 Pro प्लस के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम फिक्स, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जैसे कि आपको किसी भी चीज़ का नोटिफिकेशन आता है एंड आपको साउंड्स प्राप्त नहीं होता, तो आप कैसे साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आपके करेगा डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आइएगा साउंड एंड वाइब्रेशन पे। तो यहाँ पे आपको साउंड मोड पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन दिए जाते हैं, रिंगिंग, वाइब्रेट एंड साइलेंट मोड। तो अभी हमारे फ़ोन में साइलेंट चल रहा है। देखिए जैसे कि अभी हमने यहाँ पे साइलेंट रखा इस स्टेप से। तो अगर आप इसे साइलेंट रखेंगे तो आपके फ़ोन में आपको साउंड्स प्राप्त नहीं होगा। तो आपके करेगा रिंगिंग कर दीजिएगा, तो आपको किसी भी चीज़ का जैसे कि नोटिफिकेशन प्राप्त होगा तो आपको साउंड्स भी प्राप्त होगा। तो यहाँ से आप इसे रिंगिंग कर दीजिएगा एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा। इस स्टेप से यहाँ से आप रिंगटोन्स सेट कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन साउंड को आप सेट कर दीजिएगा एंड और भी कुछ आपको ऑप्शन दिए जाते तो आप इसे यूज़ कर सकते। तो इस स्टेप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।